Hello students, today we will read A Laughing Song by William Blake. The poet William Blake is a nature-loving poet. He has described the nature in a very beautiful and personified way. This poem is an invitation to all of us to join with nature and enjoy its beauty and sing and laugh together as they do. When the whole world around us is very beautiful and pleasant, then we too should join it and enjoy and live every moment of it. जो हमारे पोएट हैं विलियम ब्लेक, वो उन्हें नेचर से बहुत ज़्यादा प्यार है. वो नेचर को बहुत पसंद करते हैं. नेचर की खूबसूरती को उन्होंने डिस्क्राइब किया है इस पोएम में और पर्सोनिफाई किया है. पर्सोनिफाई करना मतलब उसे एक इंसान की तरह दिखाया है, हंसते हुए, गाते हुए. जब किसी निर्जीव चीज को कोई कवि एक इंसान की तरह देखता है या जीवित चीज की तरह उसके बारे में बात करता है तो उसे पर्सोनिफिकेशन कहते हैं. और इस पोएम में जो हमारे पोएट हैं विलियम ब्लेक, उन्होंने नेचर की अलग अलग चीजों के साथ यही किया है. लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट स्टैंजा ऑफ द पोएम. When the green woods laugh with the voice of joy, and the dumpling stream runs laughing by. When the air does laugh with a merry wit, and the green hill laughs with the noise of it. When the air passes between the trees, the rustling of the leaves sounds like their laughter. जब हवाएं गुजरती हैं पेड़ों के बीच से तो उनकी पत्तियों की सरसराहट जो है ऐसा लगता है मानो वो हंस रहे हों. And when the streams of water flows, its noise sounds like its laughter. और जब पानी की धाराएं बहती हैं तो उस पानी की धाराओं के बहने की जो कलकलाहट की आवाज होती है ऐसा लगता है मानो वो भी हंस रही हो. When winds blow, the sound seems like it's laughing happily. और जब हवाएं चलती हैं तो ऐसा लगता है मानो वो खुशी से हंस रही हो. And with all of these beautiful scenes and the noise, it seems as if all the mountains are also laughing. और इन सारे खूबसूरत नज़ारों के साथ, इन सारी खूबसूरत वादियों के साथ, इन सारी आवाज़ों के साथ ऐसा लगता है मानो पहाड़ भी इन सब में अपनी हंसी मिला रहे हो, इस सबके साथ हंस रहे हो. When the meadows laugh with the lively green, the poet says कि जब खेत में भरे हुए फसल, the fields are full of crops and it seems laughing because of the healthy refreshing green color. ऐसा लगता है मानो कि जो खेत है वो भी हंस रहे हों. क्यों ऐसा लगता है? क्योंकि वो बिल्कुल हेल्दी ग्रीन कलर के हैं, बिल्कुल हरे भरे हैं. एंड द ग्रास हॉपर लाव्स इन द मैरी सीन, और उनके ऊपर मंडराते हुए ग्रास हॉपर्स and the grasshoppers are moving over that crop and buzzing over it as if they are happy seeing the scene and laughing. ऐसा लगता है मानो वो बहुत खुश हों इस नज़ारे को देखकर, इस सीन को देखकर, और वो भी इस सीन को देखकर हंस रहे हों. And Mary and Susan and Emily with their sweet round mouths sing ha ha he. और वहाँ पे कुछ बच्चे हैं जो खेल रहे हैं, वो भी अपने छोटे छोटे प्यारे प्यारे मुंह को राउंड शेप में लाकर गा रहे हैं. क्या गा रहे हैं वो? हा हा ही. When the painted birds laugh in the shade, और जो पेंटिंग्स बनी हैं दीवारों पे शेड में, छाँव में, ऐसा लगता है मानो वो भी इन सब के साथ मुस्कुरा रही हों, हंस रही हों. Where our tables with cherries and nuts is spread. और जो हमारे टेबल्स हैं वहाँ लगे हुए जिस पे लोग बैठते हैं, गैदर करते हैं साथ में, वो टेबल्स भरे हुए हैं किस चीज़ से? नेचुरल चीज़ों से, नेचुरल खाने की चीज़ों से, चेरीज और नट्स से. कम लिव एंड बी मैरी एंड जॉइन विथ मी.
आओ मेरे साथ रहो, खुश हो, हमारे साथ मिलकर खुशियां मनाओ। टू सिंग द स्वीट कोरस ऑफ हा हा ही, और हमारे साथ मिलकर ये प्यारा सा गाना गाओ हा हा ही का। Basically, through this poem, the poet is describing the beauty of nature and asking us to join it to and refresh our mood. The poet took us away from the city full of buildings and roads full of chain of vehicles and the noise of vehicles, and showed us the view of a beautiful plaintive। जो कवि है वो हमें शहर के ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग्स और गाड़ियों की और लोगों की आवाज़ों से, शोर शराबे से दूर कहीं खूबसूरत वादियों का नज़ारा दिखा रहे हैं। और वो कहते हैं कि इन खूबसूरत नज़ारों में, इन खूबसूरत वादियों को देखो और इनसे, इनकी हंसी में हंसी मिलाओ, उन्हें देखकर खुश हो, इनसे अपने ज़िंदगी में खुशियाँ लाओ और इनके साथ मिलकर खुशियां मनाओ। बेसिकली ये जो पोएम है ये क्या है, इसमें पोएट ने ना नेचर की खूबसूरती को बताया है और कहा है कि नेचर की खूबसूरती को एंजॉय करो और इसके साथ खुश हो, इसके साथ अपनी लाइफ को, अपने मूड को रिफ्रेश करो। सो वी हैव फिनिश्ड दिस चैप्टर, एंड इफ यू हैव लाइक्ड द एक्सप्लेनेशन,